कभी ऑब्जर्व किया कोयल कैसी होती है, किस साइज की? अरे हाथ वाथ से बताओ यार, कोई क्लास थोड़ी ना टीचर नहीं है यार, तुम लोग तो बकूस। मतलब कौवे से हाँ ठीक है, ओके कोयल वैसी होती है। और कोई उसका एक बहुत मेन पॉइंट, ब्लैक कलर की होती है। और कोई पॉइंट? आवाज बहुत मीठी और होती है। कोई पॉइंट? और कोई पॉइंट? अच्छा, ये आवाज मेनली आप कब सुनते हैं? कौन से सीजन में? प्लेट 46 कोयल के लिए खोलो। यू सी ए वंडरफुल सरप्राइज विथ यू। प्लेट नहीं दिख रही है शायद, दिख रही है क्या? कहाँ है? कहाँ है कहाँ है कहाँ है? यहाँ इधर पेड़ में मुझे दिखाओ। वो तो वाइट है। चलो चलो कोई बात नहीं, वी सी इट अगेन, यू सी इट। वो तो गाना सुना रही तो मैंने कहा मैं थोड़ा सा शेयर